Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dear students. Bismillah. Welcome back here. So today we are going to discuss the parallel resonant circuit. In your previous lecture, we discussed about the series resonance circuit. We are going to discuss the series LCR circuit and resonance in it. Whether it is series resonant circuit or parallel resonant circuit, the concept is the same. That is, there will be no phase difference between the voltage and that of the current. That is, your circuit will mostly behave as the resistive circuit. जो हमने पिछले लेक्चर में भी पढ़ा था. सो देयरफॉर जो हमारे पास जो सर्किट है वो मेनली कौन सा सर्किट बिहेव करेगा, वो बिहेव करेगा एज प्योरली एज एज द रेजिस्टिव सर्किट. तो यहाँ पे हमें पढ़ना है पैरेलल रेजोनेंट सर्किट. तो उसके लिए मैंने सिंप्लीफाइड डायग्राम आपके सामने रखी है. दैट इज, वी आर कंसिडरिंग एन इंडक्टर ऑफ इंडक्टेंस एल and a capacitor or capacitance C which are connected in parallel fashion with each other, and this whole combination is connected with the this alternating voltage source, and this alternating voltage source is providing us the voltage of the type E is equivalent E naught sin omega t. You know that. So therefore we are, ये जो हमारे पास alternating source of EMF है, ये हमें voltage provide कर रहा है of the type E is equivalent E naught sin omega t, which usually आपको पता है क्योंकि यहाँ पे parallel combination है, which will remain the same, only the current will change through these two components. So therefore हम कहते हैं कि let if I यहाँ से pass होता है, कि I current pass होता है circuit, so that I will be divided into simply IL, that is the current passing through the inductor, and IC, that's current passing through the capacitor. So the total current जो यहाँ पे होगा, that total current will be simply given by I equivalent IL plus IC. Now, depending upon the previous lectures, जो हमने already previous lectures पढ़े हैं, आपको पता है वहाँ पे हमने पढ़ा था कि actually in the inductor, the current lead lags behind the voltage by an angle of pi by 2. यानी जो हमारे पास inductive circuit है, वहाँ पे voltage lead करता है current को by an angle of pi by 2. While as in pure capacitive circuit, it is the current which is leading the voltage by the same angle, that is by pi by 2. So therefore we know that for inductor the voltage usually leads, or we yahan pe maine likha hai current in inductor lags behind the voltage by pi by 2. So therefore the inductive current, that is IL, will simply be given by I naught sin omega t minus pi by 2. क्योंकि यहाँ पे करंट की रिलेशन हमने लिखी है, तो देयरफॉर परहैप्स यहाँ पे माइनस पाई बाई टू आएगा. अगर मैं वोल्टेज की इक्वेशन लिखता तो प्लस पाई बाई टू आता, लेकिन चूंकि यहाँ पे मैंने करंट की इक्वेशन लिखी है, सो देयरफॉर आई एम विल बी इक्विवेलेंट आई नॉट साइन ओमेगा टी माइनस पाई बाई टू. नाउ वी नो दिस इज द करंट, दिस पी करंट, वी कैन रिप्लेस इट. चूंकि आपको पता, अगर सिंपली रेजिस्टिव ओम्स लॉ हमें पता है फॉर रेजिस्टिव पर्पस के लिए, रेजिस्टिव डिवाइसेस के लिए अप्लाई होता है, वो सिंपली अप्लाई होता था, वो सिंपली इक्वल होता था आई इज इक्विवेलेंट वी बाई आर. लेकिन चूंकि यहाँ पे हम इंडक्टर की बात करते हैं, सो देयरफॉर चूंकि वोल्टेज ई नॉट है, देयरफॉर इट विल बी ई नॉट बाई रेजिस्टेंस. यहाँ पे रेजिस्टेंस क्या होती है इंडक्टर की, दैट इज इंडक्टिव रिएक्टेंस एक्स एल, वेयर इज इट इज साइन 90 माइनस थीटा, या वो तो देयरफॉर इट विल बिकम माइनस कॉस ओमेगा टी, दैट्स माइनस कॉस थीटा, दैट्स माइनस कॉस ओमेगा टी. सिमिलरली इन कैपेसिटिव सर्किट, हम कैपेसिटिव सर्किट में हमें पता होता है कि एक्चुअली वोल्टेज क्या करता है, वो लैग होता है करंट से, वहां पे करंट लीड करता है बाय एंगल ऑफ पाई बाय 2. सो देयरफॉर यहां पे कैपेसिटिव करंट हमने लिखा आई सी इज इक्विवेलेंट आई नॉट साइन ओमेगा टी प्लस पाई बाय 2, बिकॉज इट लीड्स द वोल्टेज बाय एंगल ऑफ पाई बाय 2. तो देयरफॉर वंस अगेन आई विल रिप्लेस दिस आई नॉट, वंस अगेन इट विल बी रिप्लेस्ड लाइक ई नॉट डिवाइडेड बाय द कैपेसिटिव रिएक्टेंस, एंड दिस इज साइन 90 प्लस थीटा, इट इज प्लस कॉस थीटा, दैट्स कॉस ओमेगा टी. नाउ सिंपली जो टोटल करंट यहाँ पे है, दैट इज समेशन ऑफ द करंट थ्रू इंडक्टर प्लस करंट थ्रू कैपेसिटर. तो अब हमने दोनों इक्वेशन यहाँ पे निकाली, आई एल भी निकला, आई सी भी निकला, तो इन दोनों का वैल्यू हम इसमें डाल देंगे. तो देयर फॉर द टोटल करंट कितना बनेगा, दैट विल बी सिंपली दिस प्लस दिस, दैट इज ई नॉट एक्स एल माइनस कॉस ओमेगा टी प्लस ई नॉट एक्स सी बाई कॉस ओमेगा टी. नाउ ई नॉट कॉस ओमेगा टी, ई नॉट कॉस ओमेगा टी, तो इसको हम क्या लेके आएंगे, कॉमन लेके आएंगे, बाहर लेके आएंगे. तो बचा क्या, चूंकि ये 1 बाई एक्स एल बचा था, तो इसीलिए मैंने इसको यहाँ पे लिखा, ये प्लस 1 बाई एक्स सी, तो इसको मैंने पहले लिखा, इट्स 1 बाई कैपेसिटिव रिएक्टेंस माइनस 1 डिवाइड बाई इंडक्टिव रिएक्टेंस. नाउ आपको पता है एक्स सी किसके बराबर होता है, दैट इज 1 बाई सी ओमेगा. सो देयरफॉर दैट इज व्हाई, चूंकि ये 1 डिवाइड बाई एक्स सी है, तो वो बन जाएगा 1 डिवाइड बाई, वो थर्ड टर्म बन जाएगी, तो वो ऊपर चली जाएगी. सो देयरफॉर ई नॉट कॉस ओमेगा टी ऐसे ही, सो देयरफॉर ये ऊपर आएगी ओमेगा सी, चूंकि एक्स एल को पता है वो आपको ओमेगा, इट विल बिकम 1 बाई ओमेगा एल. सो दिस इज द टोटल करंट विच यूजली पास थ्रू दिस रेजोनेंट पैरेलल रेजोनेंट सर्किट. नाउ इसमें जो मेन कंडीशन, चूंकि हमें कंडीशन ऑफ रेजोनेंस देखनी है, तो उसके लिए हम क्या कहते हैं, फाइनली हम कहते हैं कि चूंकि इस सर्किट में जो करंट है वो जीरो का बनता है,
यानी कि हमारा करंट जो है वो कब जीरो बनेगा, तो सिंपली इट विल दिस करंट विल बिकम जीरो व्हेन दिस थिंग इज इक्वल टू जीरो। जब हमारा ये जो ये इक्वेशन का ये जो पार्ट है ना, जब ये पार्ट जीरो बन जाएगा तो करंट ऑटोमेटिकली जीरो बन जाएगा। सो देयर फॉर हम कहते हैं नाउ आई इज जीरो इफ ओमेगा सी माइनस वन बाई ओमेगा एल इज इक्वल टू जीरो। सो देयर फॉर हम क्या काम करेंगे, सो देयर फॉर ओमेगा सी विल बी गेट ट्रांसफर, ये ट्रांसफर हो जाएगा इस जानिब, सो ओमेगा सी इज इक्वल टू वन बाई ओमेगा एल, दिस ओमेगा एंड ओमेगा विल गेट मल्टीप्लाइड, सो इट विल बिकम ओमेगा स्क्वायर इज इक्वल वन बाई एल सी और ओमेगा इज इक्वल वन बाई रूट एल सी। दिस इज वन ऑफ द इक्वेशन ऑफ द फ्रीक्वेंसी, और ओमेगा को आप रिप्लेस कर सकते हो टू पाई न्यू, इसका वैल्यू आपको पता है, सो देयर फॉर न्यू किसके बराबर बनेगा वन बाई टू पाई अंडर रूट एल सी। सो देयर फॉर और अगर आपको याद होगा कि ये फ्रीक्वेंसी कौन सी, इट इज द नेचुरल फ्रीक्वेंसी, सो देयरफॉर यहां द फ्रीक्वेंसी ऑफ द अप्लाइड वोल्टेज इज इक्वल टू द नेचुरल फ्रीक्वेंसी द फ्रीक्वेंसी ऑफ द अप्लाइड वोल्टेज इज इक्वल टू द नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ द सर्किट। सो देयरफॉर दस रेजोनेंस टेक्स प्लेस, आपको पता है कि रेजोनेंस टेक प्लेस करने के लिए जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए वो इक्वल होती है टू द रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, तभी हम कहते हैं कि रेजोनेंस वहां पे होती है। सो वही काम हुआ यहाँ पे भी, जो फ्रीक्वेंसी ऑफ दिस एसी सोर्स है वो इक्वल बन जाती है टू द रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी ऑफ दिस सर्किट, सो देयरफॉर द रेजोनेंस टेक्स प्लेस। बट यहाँ पे आप डिफरेंस देखोगे, द डिफरेंस बिटवीन द सीरीज एलसी और दैट रेजोनेंट सर्किट एंड पैरेलल रेजोनेंट सर्किट में क्या था, अगर आपको याद होगा पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था एट रेजोनेंस द करंट इन द सीरीज एलसीआर सर्किट वाज मैक्सिमम व्हाइल एज द इंपीडेंस वाज मिनिमम। ग्राफ में जैसे ऊपर की कर्व बनी थी लाइक दिस, ग्राफ वाज लाइक दिस, लेकिन यहां पे आप उल्टा देखोगे। सो देयरफॉर एट रेजोनेंस, यानी कि जो यहां पे ये जो दिस फ्रीक्वेंसी इज नाउ कॉल्ड एज पैरेलल रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी व्हिच इज सेम एज द नेचुरल फ्रीक्वेंसी, सो देयरफॉर एट दिस फ्रीक्वेंसी आवर करंट इज जीरो। यानी जब सर्किट ये फ्रीक्वेंसी शो करेगा, व्हेन आवर पैरेलल रेजोनेंट सर्किट विल शो दिस टाइप ऑफ फ्रीक्वेंसी, यहां इस फ्रीक्वेंसी पे करंट क्या बन जाएगा, जीरो बन जाएगा। करंट जीरो बनने का मतलब क्या है, द इंपीडेंस इज द मैक्सिमम। सो देयरफॉर इट इज टोटली वर्किंग इन रेसिप्रोकल विद दैट ऑफ द सीरीज रेजोनेंट सर्किट, दैट्स व्हाई इट इज समटाइम्स आल्सो कॉल्ड एज एंटी रेजोनेंस सर्किट भी हम कहते हैं, बिकॉज वहां पे एक्चुअली एट रेजोनेंस द करंट बिकम्स द मैक्सिमम इन सीरीज रेजोनेंट सर्किट, बट रिमेंबर इन पैरेलल रेजोनेंट सर्किट द करंट इज द मिनिमम। वहां पे इंपीडेंस मिनिमम है, यहां पे इंपीडेंस मैक्सिमम है एज शोन बाय दिस ग्राफ। यहाँ पे आप देखो दिस इज ग्राफ बिटवीन द करंट एंड दैट ऑफ फ्रीक्वेंसी। अब थोड़ा सा यहाँ मैंने देखा दिस इज एट रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी द करंट इज ऑलमोस्ट जीरो। अब थोड़ा सा करंट क्यों मैंने वहां पे दिखाया है, बिकॉज इन रियलिटी जो इंडक्टर है, इंडक्टर कुछ करंट एट रेजोनेंस पास करता है, तो वही मैंने यहाँ पे थोड़ा सा आपको दिखाया है, बट ऑलमोस्ट इट इज इक्वलेंट टू जीरो। सो देयरफॉर एट रेजोनेंस द करंट इन पैरेलल रेजोनेंट सर्किट बिकम्स जीरो व्हाइल एज द इंपीडेंस बिकम्स द मैक्सिमम। सो देयरफॉर रिमेंबर दिस इज द पैरेलल रेजोनेंट सर्किट व्हिच वर्क्स इन अगेंस्ट, व्हिच वर्क्स अगेंस्ट टू दैट ऑफ आवर सीरीज रेजोनेंट सर्किट। अगर आपको याद होगा वहां पे मैंने आपको बोला था दैट सीरीज रेजोनेंट सर्किट इज आल्सो कॉल्ड एज एक्सेप्टर सर्किट, क्योंकि वो किसी एक फ्रीक्वेंसी को एक्सेप्ट करता है। रिमेंबर दिस इज कॉल्ड एज रिजेक्टर सर्किट, इसको रिजेक्टर सर्किट हम बोलते हैं। या ट्रांसमिटिंग स्टेशन में ये पैरेलल रेजोनेंट सर्किट यूज किया जाता है किसी पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी को रिजेक्ट करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम में हमें कोई पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी ट्रांसमिट नहीं करनी है, सो देयरफॉर उस फ्रीक्वेंसी को हम मैच करते हैं विद द दिस रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी ऑफ आवर एलसीआर दिस पैरेलल रेजोनेंट सर्किट। सो एट दैट टाइम रेजोनेंस टेक्स प्लेस एंड दिस टाइम दिस पैरेलल रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी रिजेक्ट्स दैट फ्रीक्वेंसी, उसको रिजेक्ट करता है बिकॉज करंट जीरो बन जाता है, इंपीडेंस मैक्सिमम, वो फ्रीक्वेंसी रिजेक्ट होती है, बाकी फ्रीक्वेंसी ट्रांसमिट होती है लेकिन वो फ्रीक्वेंसी ट्रांसमिट नहीं होती है। सो देयरफॉर फ्रॉम दिस वी कैन क्लियरली सी दैट आवर दिस पैरेलल रेजोनेंट सर्किट इज ऑलमोस्ट वर्किंग अगेंस्ट आवर सीरीज रेजोनेंट सर्किट, दैट इज व्हाई इट इज आल्सो कॉल्ड एज द एंटी रेजोनेंट सर्किट, इट इज आल्सो कॉल्ड एज फिल्टर सर्किट भी हम इसे कहते हैं, बिकॉज ये भी फ्रीक्वेंसी को क्या करता है, फिल्टर करता है। यानी किसी फ्रीक्वेंसी, कोई फ्रीक्वेंसी अगर हमें नहीं तो ये उन फ्रीक्वेंसीज को क्या करता है, वाइंड ऑफ करता है और बाकी फ्रीक्वेंसियों को अलो करता है ट्रांसमिट करने के लिए। सो दिस वाज योर पैरेलल रेजोनेंट सर्किट। थैंक्स यू।